नमस्कार दोस्तों, आपका अपने लाइफ मेडिकल चैनल पर स्वागत है। आज हम बात करेंगे खांसी को जड़ से ख़त्म करने वाली उस पावरफुल गोली के बारे में बात करेंगे दोस्तों। बस एक गोली खाने से आपकी पुरानी से पुरानी खांसी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा दोस्तों। हम बात करेंगे उस मेडिसिन का नाम क्या है, इनके बेनिफिट्स क्या हैं, कैसे आप इस टैबलेट का उपयोग कर सकते हैं, सारा कुछ डिटेल्स में बात करेंगे दोस्तों। अगर आप मेरे चैनल पर नए दोस्तों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आपको आसान भाषा में दवाइयों के बारे में जानकारी मिलती रहेगी दोस्तों। तो चलिए हम बात करते हैं उस मेडिसिन का नाम क्या है दोस्तों, उसके बारे में बात करते हैं। तो उस मेडिसिन का नाम है सिनारेस्ट दोस्तों। सिनारेस्ट के नाम से आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर बड़े ही आसानी से मिल जाएगा दोस्तों। इनके कंपोजिशन के बारे में बात करें तो इसमें 3 तरह के कंपोजिशन होते हैं दोस्तों। पहला तो पैरासिटामॉल होता है, दूसरा फेनिलफ्रेन हाइड्रोक्लोराइड होता है और तीसरा जो होता है क्लोरोफेनामिन मैलिएट होता है दोस्तों। इनकी कुछ बेसिक डिटेल्स के बारे में बात करें तो सेंटोर फार्मा कंपनी द्वारा दोस्तों इस टैबलेट को बनाया जाता है। और इनके प्राइस के बारे में बात करें तो 15 टैबलेट दोस्तों आपको मात्र 110 रुपये में किसी भी मेडिकल स्टोर पर बड़े ही आसानी से मिल जाएगा दोस्तों। अब हम बात करते हैं सिनारिस्ट टैबलेट की डिटेल्स बेनिफिट्स के बारे में बात करते हैं। आखिर इनके क्या फ़ायदे हैं दोस्तों, इसके बारे में बात करते हैं। ऐसे कि दोस्तों सिनारिस्ट टैबलेट को कौन कौन से लोग उपयोग कर सकते हैं, इसके बारे में बात करें तो जिस पेशेंट को गीली खांसी की समस्या रहती है, उसे गीली खांसी आती है, गीली खांसी के साथ साथ उसे बलगम आने की दिक्कत रहती है, तब आप इस कंडीशन में दोस्तों इस मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। या खांसी के साथ दोस्तों आपको बार बार कफ आने की समस्या रहती है, तब भी आप इस कंडीशन में दोस्तों इस मेडिसिन का आप इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। या फेफड़े में कफ जम गया हो तो ये फेफड़े से कफ को दोस्तों बाहर निकालने में मदद करता है। और साथ में दोस्तों यदि आपको सर्दी जुकाम की समस्या रहती है, आपका जो नाक रहता है वह बंद रहता है, बार बार आपको छींकें आती हैं, नाक बहने की समस्या रहती है दोस्तों, तब आप इस कंडीशन में सिनारिस्ट टैबलेट का आप इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। इसमें पैरासीटामॉल भी होता है दोस्तों, जो सिर दर्द व बुखार की समस्या को ठीक करता है दोस्तों। अर्थात दोस्तों सिनारिस्ट टैबलेट जो होता है वह खांसी के साथ साथ सिर दर्द व बुखार की समस्या को भी ठीक करता है दोस्तों। जो आपको सर्दी जुकाम की समस्या रहती है, तब आप इस कंडीशन में दोस्तों इस मेडिसिन का आप इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। अब हम बात करते हैं सिनारिस्ट टैबलेट के उपयोग करने के तरीके के बारे में बात करते हैं। कैसे आप इस टैबलेट का उपयोग कर सकते हैं, इसके बारे में बात करते हैं दोस्तों। जैसे कि दोस्तों सिनारिस्ट टैबलेट के डोज के बारे में बात करें तो सुबह शाम दोस्तों आप खाना खाने के बाद आप एक गोली का इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। अब हम बात करते हैं दोस्तों सिनारिस्ट टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करें तो इस टैबलेट के उपयोग करने से दोस्तों यदि आपको चक्कर आने की समस्या रहती है, सिर में दर्द रहता है, उल्टी अर्थात वोमिटिंग की समस्या, जी मिचलाने की समस्या, कब्ज अर्थात कॉन्स्टिपेशन की समस्या रहती है, तब आप इस कंडीशन में दोस्तों इस मेडिसिन का आप इस्तेमाल ना करें दोस्तों। तो दोस्तों आज मैंने बात की खांसी को जड़ से ख़त्म करने के लिए सबसे पॉपुलर मेडिसिन के बारे में बात की दोस्तों। हमारे इस चैनल पर दोस्तों आयुर्वेदिक और एलोपैथी दवाइयों के बारे में डिटेल्स में और आसान भाषा में बताया जाता है दोस्तों। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी हो ज़रूर दोस्तों कमेंट करके बताइएगा। और इस चैनल को दोस्तों लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा, जिससे आपको आसान भाषा में दवाइयों के बारे में जानकारी मिलती रहेगी दोस्तों।